अगर रेफ्रिजरेटर में किसी वजह से गैस का प्रेशर भी पूरा है और कूलिंग नहीं हो रही तो उसको चेक करने के लिए क्या किया जाता है कि कंप्रेसर का पंप तो नहीं कहीं वीक है। तो उसके लिए डिस्चार्ज लाइन के ऊपर ये पिन वाल को वेल्डिंग किया जाता है और उसके बाद हाई प्रेशर की मदद से इसको चला दिया जाता है और प्रेशर जब 450-500 हो जाए तो पीछे से सप्लाई को ऑफ़ कर दिया जाता है। ठीक है, उससे ये नोट होता है कि हाँ कि प्रेशर 400-500 तक जा रहा है इसका या नहीं जा रहा, और उसके बाद बंद करते ही क्या बैक तो नहीं मार रहा। अगर ये मसला हो तो फिर भी बैक हल्की फुल्की अगर बैक हो तो फिर कंप्रेसर चल जाता है। अगर बंद करते उसी वक्त नीचे सुई आ रही है इसकी तो फिर कंप्रेसर नहीं चलेगा और यहाँ फिर 350-400 से ऊपर जा नहीं रहा, मतलब कि 200 से ऊपर नहीं आ रहा या 300 से ऊपर नहीं आ रहा, तो फिर भी कंप्रेसर हमारा प्रॉपर कूलिंग नहीं करेगा, तो कंप्रेसर ख़राब माना जाएगा।